अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सब। मैं हूं हसन बिन शाहिद एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं अपने चैनल पे आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक अदद अनबॉक्सिंग वीडियो और उसमें साथ साथ हम लोग बात करेंगे उस डिवाइस के बारे में। सबसे पहले तो मैं थैंक्स करना चाहूँगा Realme का, जिन्होंने Realme ये डिवाइस मुझे सेंड की है। दिस इज़ Realme 5 और इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी है इसका 5000 mAh बैटरी और इसका क्वाड कैमरा सेटअप फॉर 25,999 विद 4GB ऑफ रैम एंड 64GB ऑफ स्टोरेज। दो कलर्स में आता है, एक ब्लू है और एक पर्पल कलर है। तो इससे पहले इतनी सब रियल चीज़ें अनरियल हो जाएं, लेट्स अनबॉक्स इट। तो जी ये डिवाइस हमारे सामने मौजूद है विच इज़ Realme 5 और ये बॉक्स की रैपिंग हम खोल चुके हैं। अनफॉर्चुनेटली हम पहली दफ़ा इतनी ऐसी डिवाइस हमारे पास आई थी ना, तो अभी इतने प्रो अनबॉक्सिंग वाले नहीं बने हम। तो इससे पहले कि आप लोग ड्रैग हों, इसको हम अनबॉक्स करते हैं। आईफोन के बाद ये कोई पहली ऐसी डिवाइस है जिसका इतना नाइस एक्सपीरियंस है अनबॉक्स होने का। एंड अ वेरी नाइस मैसेज, हे वेलकम टू Realme फैमिली। आई थिंक ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है आपको जो फ़ोन बॉक्स खोलते साथ मिलती है। ये है आपका सिलिकॉन केस। ये कुछ पेपर वर्क है जिसकी मेरे ख्याल से हमें ज़रूरत नहीं है। एंड दिस सिलिकॉन केस लुक्स रियली नाइस। इसको भी साइड पे करते हैं, इसमें और तो कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो ये है जी हमारा प्यारा सा फ़ोन और फ़ोन को साइड पे रख देते हैं पावर ऑन करके। 3, 2, 1 नाइस Realme ब्रो। इसको हम साइड पे रख देते हैं, जितनी देर ये खुल रहा है चीज़ें हम साइड पे कर लेते हैं। तो जी ये इसके अंदर इसके बाद देखने को मिल रहा है यहाँ पे हमारे पास एक चार्जर है जो कि 5 वॉट्स का है। इधर आप देख सकते हैं कि ऑरेंज कलर की जो USB की पिन है वो देखने को मिल रही है। उसके अलावा बट आई थिंक ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगा। ये आपकी USB केबल है जो कि बहुत नाइसली टाइट बंद हुई हुई है, उसको हमने खोल दिया है। सो ये आपको एक केबल देखने को मिल रही है। एक अदद सिम इजेक्टर टूल आपको मिलता है जो कि मेरे ख्याल से खोल के देखा जाए। डिवाइस तो हमने बूट अप कर ली है, सेटअप हो चुकी है डिवाइस ऑलरेडी। इसको पिन को साइड पर रख दिया जाए नाइसली। ओह वाओ, इट्स अ बिग ट्रे। आपको डुअल सिम के साथ यहाँ पे एक अदद मेमोरी कार्ड की स्लॉट जो है वो भी मिलती है। तो ये फ़ोन में वापस ट्रे चली गई है। दिस इज़ अ रियली नाइस फ़ोन। ओवरऑल डिज़ाइन अगर आप उसका देखना चाहते हैं, लेट मी ब्रिंग अप द डिस्प्ले ब्राइटनेस एंड आई थिंक आप सारी चीज़ें अगर मैं यहाँ से हटा दूँ, आप सिर्फ फ़ोन को देख सकें तो इट्स अ वेरी नाइस एक्सपीरियंस ऑफ अ फ़ोन। इसकी यूजेबिलिटी आप देखें। सो दिस इज़ स्मार्ट असिस्टेंट एंड दिस इज़ द UI। इट्स वेरी क्लीन। एंड्रॉयड वर्जन 9 पाई और ये भाई कल बदल। तो जी दिस इज़ 4GB ऑफ रैम, स्नैपड्रैगन 665 ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ है जो कि Adreno 610 ग्राफिक्स को रन कर रहा है। हैज़ अ वेरी ब्यूटीफुल डिस्प्ले 720x1600 पिक्सल। टीयर ड्रॉप नॉच है इसके ऊपर। फ्रंट फेसिंग कैमरा है। व्हाट आई थिंक जो चीज़ बहुत मज़ेदार है वो इसका बैक पे मौजूद इसका डायमंड शेप डिज़ाइन है विच लुक्स रियली अमेजिंग। ये क्वाड कैमरा सेटअप बहुत अच्छे से इंटीग्रेट हुआ हुआ है इसकी ओवरऑल बैक के ऊपर। देयर इज़ अ फिंगरप्रिंट फिजिकल सेंसर। इसके अंदर फेस ID भी मौजूद है जो कि हमें सेटिंग्स के अंदर जाके मिलेगा। दिस इज़ अ रियली गुड फ़ोन। इसकी थोड़ी गेमिंग टेस्ट भी कर लेते हैं, इसके थोड़े कैमरा टेस्ट भी कर लेते हैं। सेल्फी कैमरा को टेस्ट करें। सो हेलो, कैसे हो? ठीक ठाक हो? सो दिस इज समथिंग जो कि इसका सेल्फी कैमरा है विच इज़ रियली वाइड मेरे ख्याल से। इतने से डिस्टेंस से नाइस। बहुत ज़्यादा स्किन को इसने मेरी क्लियर कर दिया जबकि इतनी क्लियर स्किन मेरी है नहीं। इसके बैक कैमरास को हम देखें तो दिस इज़ नॉर्मल कैमरा एंड दिस इज़ अल्ट्रा वाइड। तो जैसे कि हम इसको अनबॉक्स कर चुके हैं और हम देख चुके हैं कि इस बॉक्स के अंदर से क्या क्या चीज़ें निकलती हैं। हैंड फ्री जो है वो Realme की तरफ से बॉक्स में नहीं आती। और अब सबसे पहले बात करते हैं इसकी एक अपीयरेंस की, लाइक 25,000 राउंड 26,000 रुपये आप खर्च अगर करेंगे तो आपको क्या चीज़ मिलेगी। बट आई थिंक इसकी डिवाइस थोड़ी सी ज़्यादा थिक है, बट 5000 mAh बैटरी एडजस्ट करने के लिए इतनी सी थिकनेस पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना कोई इशू नहीं है। सो अदर थिंग जो कि मुझे बहुत ज़्यादा मेस्मराइज़ कर रही है वो इसकी ये बैक की फिनिश है। जो ओरा ग्लो फिनिश मैंने Samsung Galaxy Note 10 Plus की थी, उसके तो खैर सीन्स कुछ और थे, लेकिन यार व्हाट अ फिनिश ब्रो, नाइस यार, गुड गेम। यहाँ पे आप इसका 4 कैमरा सेटअप भी देख सकते हैं जिसमें सबसे ऊपर मौजूद है 12 मेगापिक्सल मेन सेंसर जो कि वाइड सेंसर कहलाता है। दैट हैज़ अ 1.8 एपर्चर। उसके बाद आप लोगों को मिलता है 8 मेगापिक्सल का f2.2 अल्ट्रा वाइड कैमरा जो कि फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस सिस्टम के साथ मौजूद है। कंट्रास्ट बेस ये फोकस नहीं करता, ये फेस डिटेक्शन बेस फोकस करता है जो कि स्लाइटली बेटर फोकस सिस्टम है। एंड द वन कैमरा इज़ द डेप्थ सेंसर जो कि आपके डेप्थ और डिस्टेंस को जो है वो मेजर करता है। मज़ेदारी की बात यह है कि इसमें हेडफोन जैक भी मौजूद है, तो जो लोग अपने
हेडफोन्स लाइक बीट्स के हेडफोन और कोई भी अदर हेडफोन जो कि 3.5 mm जैक के साथ हैं वो उन्हें यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मौजूद है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा, यानी कि अगर आपने कोई शदीद क्लोज़अप लेना है, जैसे अगर मैं ट्राई करता हूँ कि मेरे सामने यहाँ पे कोई चीज़ मौजूद है जिसका मैं शदीद किस्म का क्लोज़अप ले सकूँ, ठीक है 2 मेगापिक्सल मैक्रो से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यार वो डिलीवर कर, बट मैक्रो एग्जिस्ट। इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा जो है उसको भी ट्राई कर लेते हैं। अल्ट्रा वाइड प्लीज, तारा, एंड दिस इज अल्ट्रा, वाओ वाओ ब्रो, लुक एट दिस, दिस हैज टू मच टू डू विद इट। अल्ट्रा वाइड इज सो अमेजिंग। 13 mm का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और पिक्चर जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे इधर लगा दी जाए, दिस इज़ द पिक्चर जो कि इस कैमरा ने कैप्चर किया। अल्ट्रा वाइड कैमरास का आजकल वाकई बहुत सीन है, पता है। इसके बाद मैं बात करना चाहता हूँ इसके अमेजिंग डिस्प्ले के बारे में, जो कि फुल HD तो नहीं है लेकिन 720x1600 रेजोल्यूशन है विद अ टीयर ड्रॉप डिज़ाइन। और आप देख सकते हैं कि उन्होंने कितने नाइसली उसको इनकॉर्पोरेट किया है इस पूरे फ्रेम ऑफ डिज़ाइन के साथ। Realme, you did a really good job. Realme ने जो फ्रंट पे सेल्फी कैमरा दिया है दैट इज़ 13 मेगापिक्सल और सेल्फीज़ काफ़ी अच्छी आती हैं इसके अंदर, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है इसमें कंप्यूटेशनल फोटोग्राफी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व कर दी गई है, जिसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी बोला जा सकता है। काफ़ी ज़्यादा फेयर कर दिया उसने मेरी स्किन, लाइक इतनी साफ़ है नहीं। अगर आप लोगों को ये अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छी लगी और आप लोग चाहते हैं कि ऐसी टेक वीडियोस मेरे व्लॉग्स के साथ आती रहें तो प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट्स। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल बटन भी प्रेस कर दें, बिकॉज हम 1 मिलियन से इतना ही करीब है जितना इस्लामाबाद से कराची, UK से USA की फ़्लाइट और ज़मीन से चांद। मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। फ़ोन किसका है भाई, ले जाओ।